हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर सैमसंग कीपैड मोबाइल में जो बीप साउंड आता रहता है हर 1-2 मिनट में, उसे कैसे ठीक करें। इस बीप साउंड की वजह से बैटरी बहुत जल्दी डाउन हो जाती है। इसके लिए सबसे पहले हमें मीनू ऑप्शन को ओपन करना है। मीनू में जाने के बाद इसमें आता है एप्लीकेशन, इसको सेलेक्ट करना है। एप्लीकेशन में एक सिम कार्ड आइकन बना होगा, उसे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद सबसे नीचे आपको एयरटेल नाउ ऑप्शन आ रहा है, इसे ओके करना है आपको। इसमें फिर स्टार्ट और स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है, उसे ओके करना है और स्टॉप पे सेलेक्ट करके ओके कर देना है आपको। यहाँ पे मैसेज आएगा एयरटेल नाउ हैज़ बीन स्टॉप्ड। ऐसा करने से आपको जो हर 2-3 मिनट में जो बीप साउंड आती जाती है वो बंद हो जाएगी।